हेलो अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप देख रहे हैं आइडियाल। आज मैं बनाऊंगा टॉय ट्रेन ट्रैक चेंजर कार्डबोर्ड से। बहुत ही सिंपल है, तो वीडियो को पूरा देखें, सब्सक्राइब करें, लाइक करें, बेल आइकन दबाएं ताकि मेरी हर आने वाली वीडियो आप तक पहुंचती रहे। तो बच्चे इसे घर पे ट्राई ना करें, डेंजरस हो सकता है, तो बच्चे बिल्कुल इसे ट्राई ना करें। तो जल्दी से वीडियो को शुरू करते हैं।